इसको आप अगर फ्लोर मॉनिटर, इसको वॉइस मॉनिटर यूज करना चाहते हो तो इसको यहाँ पर। नमस्कार, मैं किशोर गौतम और आप लोग देख रहे हैं किशोर केसी। मैं आज आप सबके सामने में लेके आया हूं एक क्यूएसी का मॉनिटर जिसका मॉडल नंबर होने वाला है CP12। ये 1000 वाट का एक बॉक्स है। आपको जैसे CP12 मॉडल नंबर से मालूम चल चुका है, ये एक स्पीकर 12 इंच का है। इसमें और एक खूबी मैं पहले बोल दूं, ये जो साउंड कवरेज करता है ये 75 डिग्री तक का साउंड कवरेज करता है। यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है, देखो बहुत बड़ा कंपनी है, अपने आप में काफी ज्यादा इसका नाम है। इसको काफी ज्यादा बड़े ऑपरेटर काफी ज्यादा आंख बंद करके ट्रस्ट करते हैं क्योंकि इसका साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा क्रिस्टल क्वालिटी होता है इसका। और एक खूबी, अगर आपके पास में ये ओरिजिनल, क्योंकि क्यूएसी का सबसे ज्यादा कॉपी होता है मार्केट में, इसीलिए मैं ओरिजिनल यूज कर रहा हूं। अगर आप ये ओरिजिनल लेते हो तो आपको 6 ईयर का वारंटी मिलेगा। इसीलिए आप जब भी क्यूएसी का प्रोडक्ट लीजिएगा तो हमेशा 100% जीएसटी बिल के साथ लीजिएगा, तो ही आपका 6 ईयर का वारंटी मिलेगा। नहीं तो आप फिर मार्केट में ठगा जाओगे, क्योंकि वो वारंटी नहीं मिलेगा तो आपके पास में कॉपी माल रह जाएगा। इसीलिए जब भी माल लीजिएगा 100% जीएसटी के साथ में ओरिजिनल क्यूएसी लेना, ठीक है। चलो इसका पीछे का एक बार मैं आपको दिखा देता हूं। टोटल यहां पर देखो, इनपुट लाइन A और B, ठीक है। A का वॉल्यूम, B का वॉल्यूम यहाँ पर देख। अगर आपको कंपनी का सेटिंग डिफॉल्ट में चाहिए, कंपनी का सेटिंग जैसे कंपनी का सेटिंग आता है उसमें चाहिए, तो आप ये इसको स्विच को ऊपर रख के ये सेटिंग देख सकते हो, ठीक है। अगर इसके साथ में आपको कोई एक्स्ट्रा सब वूफर ऐड करना है तो आप इसको स्विच यहाँ पर रख सकते हो। अगर आपको इसको डांस मोड में यूज करना है तो यहाँ पर रख के यूज कर सकते हो। डांस मोड के साथ में इसको आप और एक इसका नीचे में सब वूफर भी डालना है, डांस के साथ में सब वूफर भी डालना है तो आप इस यहाँ पर रख सकते हो। इसको आप अगर फ्लोर मॉनिटर, इसको वॉइस मॉनिटर यूज करना चाहते हो तो इसको यहाँ पर रख के प्रोग्राम कर सकते हो। अगर आपको ये स्पीच प्रोग्राम के लिए कहीं केवल ओनली फॉर स्पीच यूज करना है तो यहाँ पर रख के आप प्रोग्राम कर सकते हो। देखो इजी है एकदम, जो सेटिंग दिया है उसमें यही सेटिंग फिक्स होता है। और यहाँ पर देख सकते हो लिखा है, इसमें इन है, और ये मोनो के लिए और ये XLR और P38 के लिए यहाँ पर 1 और 2 दिए के रखे हैं। चलो देरी नहीं करते, इसको मैं ऑन करके आपको हो सकता है गाना बजा के भी दिखाता हूँ, ठीक है। AC कट डाल दिया है, ऑन कर दिया है, पावर ऑन हो चुका है। अब इसको सीधा गाना बजा के सुनाते हैं। अभी कंपनी का सेटिंग में करके रखता हूँ आपको, तब बाद में अभी सेटिंग भी चेंज करके दिखाता हूँ, ठीक है। चलो मैंने A में डाल दिया, कुछ भी ताम झाम नहीं किया। साउंड बॉक्स उस तरह मैं घुमा देता हूं और यहाँ पर आपको सेटिंग यहाँ से दिखा देता हूं। चलो यहाँ पर देखो, इसको पहले डायरेक्ट इस सेटिंग पर, यहाँ पर भाई सेटिंग दिखाओ, ये सेटिंग में चल रहा है, ठीक है। फिर बोलोगे आप अब सेटिंग चेंज करने से क्या होगा किशोर भाई, एक बार मुझे करके दिखाओ, ठीक है। अब यहाँ पर इसको ये सब वूफर एक्स्ट्रा इनबिल्ट करने वाला सेटिंग, इसका नीचे में सब वूफर भी लगाने के लिए यहाँ से जैसे कि मिक्स आउट लिखा है ना, यहाँ से आप कनेक्शन लेके दूसरा सब वूफर में डाल के इस कनेक्शन पर इस मोड में लगा के देखो आपको अभी फर्क मालूम चल रहा है, क्योंकि मुझे तो यहाँ पर साफ साफ फर्क मालूम चल रहा है। अब फिर इसको डांस मोड में रखते हैं, ठीक है। अब फिर देखो अच्छा बजेगा ये। अभी फिर देखो इसमें ऑलरेडी बेस आ रहा है, अगर मुझे इसमें बेस थोड़ा कम करके एक्स्ट्रा बेस, यहाँ से एक्स्ट्रा बेस में डालना है तो फिर देखो इसको फिर डांस मोड एक्स्ट्रा बेस में डाल के फिर देखो, अभी हाई की मात्रा ज्यादा है, बेस की मात्रा नहीं है। अब देखो फिर यहाँ पर आके मैं आपको फ्लोर मॉनिटर का सिस्टम में डाल के फिर गाना बजा के दिखाता हूँ, ठीक है। देखो इसमें दूसरा क्वालिटी, दूसरा का घटा के केवल वोकल का साउंड थोड़ा सा हाई करके रखा है। देखो आपको शायद ऑडियो में समझ नहीं आ रहा, लेकिन मुझे यहाँ पर साफ साफ समझ आ रहा है। अब यहाँ पर देखो स्पीच में रखा हूँ, ठीक है, ये स्पीच है। देखो इसका सारा सेटअप मैंने आपको समझा चुका हूँ।
वीडियो अच्छा लगा तो भाई एक लाइक तो बनता है, क्योंकि ओरिजिनल QAC का CP12 जो 1000 वाट का एक बॉक्स जिसमें 6 ईयर का वारंटी लेके आया हूं भाई। अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करो भाई, क्योंकि आपका एक शेयर किसी दूसरे ऑपरेटर को अच्छा QAC का ओरिजिनल सेटिंग खरीदने में, ओरिजिनल बॉक्स खरीदने में कुछ हेल्प हो सकता है। यहां तक आपने अगर वीडियो देख लिया है तो भाई आज के लिए इतना ही। दूसरा वीडियो मिलेंगे। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।